दोस्तों सबसे पहले ये फनी साउंड इफेक्ट सुनिए। अभी मजा आएगा ना। रोम रोम भाइयों, इमोशनल। दोस्तों इस तरह का जो है साउंड इफेक्ट अगर आप फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं और अपने वीडियो में यूज करना चाहते हैं, क्योंकि आप तो जान ही रहे हैं दोस्तों कि बिना साउंड इफेक्ट के आपका वीडियो जो है बिल्कुल एकदम सा फ्लैट सा लगने लग जाता है ना, एकदम बोरिंग सा लगने जाता है। ऑडियंस बीच में वीडियो को छोड़ के चले जाता है, चैनल का रीच भी पूरा डाउन हो जाता है। तो इसलिए दोस्तों आज के वीडियो में लेके आया हूँ जिसमें आपको बताऊंगा कि इस तरह के फनी साउंड इफेक्ट्स आप फ्री में कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, और ये भी बताऊंगा दोस्तों कि कैसे आप इस साउंड इफेक्ट्स को यूज करें जिससे कि आपको कॉपीराइट इशू ना। इसलिए दोस्तों वीडियो को इन तक बने रहेगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डाउनलोड करने के लिए दोस्तों सबसे पहले चलिए आइएगा क्रोम ब्राउजर में, और यहाँ पे आपको सर्च करना है myinstance.com, और जो सबसे पहला साइट आएगा दोस्तों उसको आपको ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन करेंगे आपको लाइन से दोस्तों सारे जो है फनी साउंड इफेक्ट्स दिखने स्टार्ट हो जाएंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा भी हुआ है ट्रेंडिंग इन यूनाइटेड स्टेट्स करके, है ना, मतलब ये सारे जो साउंड इफेक्ट्स है यूनाइटेड स्टेट्स में, अमेरिका में ट्रेंड कर रहे हैं। अगर आपको जो है इंडिया में ट्रेंडिंग वाले साउंड इफेक्ट्स चाहिए तो यहाँ पे देखो माई इंस्टेंस करके लिखा हुआ है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे देखिएगा आपका पूरा जो है इंडिया पे ट्रेंड करने वाले साउंड इफेक्ट्स फनी वाले सब आ जाएंगे। उसको डाउनलोड कैसे करेंगे दोस्तों? डाउनलोड करने के लिए देखिए दोस्तों नीचे में आपको साउंड इफेक्ट के नीचे में शेयर का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर क्लिक करिएगा। फिर उसके बाद में फाइल्स में क्लिक करिएगा, या फिर आपको डाउनलोड्स का ऑप्शन है तो डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिएगा और आपके फिर फाइल मैनेजर में जाके सेव हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, अब उसके बाद में उसको अपने वीडियो में डायरेक्टली उठा के यूज नहीं करना है दोस्तों, वरना कॉपीराइट आएगा। आपको कैसे यूज करना है, जब आप यूज कर रहे होंगे ना तो आप इसका थोड़ा स्पीड को बढ़ा दीजिएगा दोस्त, है ना। जो भी साउंड इफेक्ट है उसका स्पीड थोड़ा बढ़ा के यूज करिएगा या फिर थोड़ा स्लो करके यूज करिएगा, सेम पेस पे नहीं रखना। और दूसरा दोस्तों इसका 1-2 सेकंड जो है कट करके आपको यूज करना है, पूरा फुल लेंथ जो है साउंड को यूज नहीं करना है ना। तो इससे आपको जो है फ्यूचर में कभी भी कॉपीराइट का क्लेम नहीं आएगा, कॉपीराइट इशू से आप बच जाएंगे दोस्तों। ठीक है, और जो दूसरा तरीका है दोस्तों वो ये है कि आप जो भी अपना एडिटिंग ऐप यूज करते हैं, चाहे VN ऐप यूज करते हो, है ना, या फिर काइनमास्टर यूज करते हो, तो उसमें भी जो है साउंड इफेक्ट पहले से दिया रहता है दोस्तों, इनबिल्ट रहता है ना, मतलब एप्स के साथ में आया रहता है। तो उसको भी जो है अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन डायरेक्टली यूज करेंगे तो वहां पर भी कॉपीराइट आएगा। तो उसके लिए आपको एक ट्रिक लगाना पड़ेगा। क्या ट्रिक लगाना पड़ेगा? उसके लिए दोस्तों आपको कोई खाली वीडियो को अपने एडिटिंग ऐप में पहले इंपोर्ट कर लीजिएगा, उसके बाद में जो आपका साउंड इफेक्ट्स है उसको उसमें ऐड कर दीजिएगा, है ना, लगा दीजिएगा। उसके बाद उस वीडियो को एक्सपोर्ट कर लीजिएगा। अब एक्सपोर्ट करने के बाद में जो एक्सपोर्ट किया हुआ जो वीडियो है उसको ऑडियो में कन्वर्ट कर लीजिएगा, वीडियो से ऑडियो कन्वर्टर्स। ठीक है, और उसके बाद ऑडियो जो रिजल्ट बनकर आया है उससे अपना जो साउंड इफेक्ट वाला पार्ट है उसको क्रॉप कर देगा, कट करके अलग से निकाल लीजिएगा, और उस जो अलग से जो साउंड इफेक्ट निकाले उसको अपने ओरिजिनल वाले वीडियो में यूज कर सकते हैं दोस्तों। ऐसा करेंगे आपको कभी कॉपीराइट का इशू नहीं आएगा दोस्तों। और तीसरा तरीका है दोस्तों, आपको क्रोम ब्राउजर पे जाके सर्च करना है फ्री साउंड इफेक्ट mixit.com ऐसा करके। ठीक है, और जो सबसे पहला साइट है दोस्तों, है ना, mixit.co करके उसको ओपन कर दीजिएगा। ओपन करते ही दोस्तों जो भी आपको साउंड इफेक्ट्स दिख रहा होगा ये सारे के सारे आपके फ्री साउंड इफेक्ट्स है दोस्तों। इसको आप अपने वीडियो में आराम से डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। अगर आप चेक करना चाहते हैं तो दोस्तों अपना डेस्कटॉप मोड इनेबल कर लीजिएगा, है ना, राइट साइड में जो है 3 डॉट पर क्लिक करके जो डेस्कटॉप मोड आएगा ना उसको इनेबल कर लीजिएगा। तो फिर देखिएगा इधर राइट में आपका लिखा हुआ दोस्तों डाउनलोड फ्री साउंड इफेक्ट्स करके, और उसमें ये भी लिखा हुआ है दोस्तों कि ऑल साउंड क्लिप्स आर रॉयल्टी फ्री एंड कैन बी यूज्ड विदाउट एनी एट्रीब्यूशन प्लस नो साइन अप इज रिक्वायर्ड, है ना। तो इस साउंड इफेक्ट्स को आप जो है आराम से अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं, आपको कोई कॉपीराइट इशू नहीं आएगा दोस्तों। ठीक है, पर ध्यान रहे दोस्तों जिस साउंड इफेक्ट्स में जो ग्रीन कलर दिख रहा है उसको आपको यूज नहीं करना है, जो व्हाइट वाला दिख रहा है उसी को आपको यूज करना है। और डाउनलोड कैसे करेंगे? डाउनलोड करने के लिए देखिए हाई साउंड इफेक्ट के नीचे डाउनलोड का ऑप्शन दिया हुआ है, उस पर आप क्लिक करके इसे अपने गैलरी में, माई फाइल्स में, फाइल मैनेजर में डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, और जो चौथा तरीका है दोस्तों सेम मतलब इससे मिलता जुलता है, जिसके बारे में आप जान ही रहे हैं दोस्तों, वो है pixabay.com करके, है ना। गूगल क्रोम में आपको चले जाना है, pixabay.com सर्च करना है, वहाँ पे जो है जो पहला साइट आएगा उसको ओपन करके वहाँ पे आपको लिखना है दोस्तों रॉयल्टी फ्री साउंड इफेक्ट। रॉयल्टी फ्री साउंड इफेक्ट ऐसा करके लिखेंगे तो आपका सारा जो साउंड इफेक्ट जो है वहाँ पे लिस्ट पूरा आ जाएगा, है ना। इसको जो डाउनलोड करके आप अपने वीडियो में आराम से यूज कर सकते हैं, कोई कॉपीराइट नहीं आएगा दोस्तों। तो ये था दोस्तों वो 4 तरीके जिसके थ्रू आप अपने साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही बताना था दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा, और इसी तरह के जो है टिप्स ट्रिक्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं, है ना, नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी नए टॉपिक पे। थैंक यू।